2013 में जो कुंभ हुआ था उसमें 12 करोड़ लोग आए थे। ये इतनी बड़ी गैदरिंग थी कि इसको अंतरिक्ष से देखा जा सकता था। नॉर्मल कुंभ तो हर 3 साल में लगता है और अर्ध कुंभ हर 6 साल में, लेकिन महाकुंभ 12 साल में एक बार लगता है। कहते हैं कि इस वक्त खुद देवता यहाँ स्नान करने आते हैं। अगला महाकुंभ 2025 में होने वाला है प्रयागराज में। यहाँ 3 नदियों का संगम है, गंगा, यमुना और सरस्वती। अच्छा, इनमें से गंगा और यमुना तो आपको मिलती हुई दिख जाएगी, लेकिन सरस्वती नदी नहीं दिखती। ऐसा माना जाता है कि ये अंडरग्राउंड चलती है। अगर आप भारत में पैदा हुए हो तो आपको जिंदगी में कम से कम एक बार तो महाकुंभ में जाना ही चाहिए।